नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरा YouTube चैनल BYT पर स्वागत है। और आपको जो आज मैं बताने वाला हूँ वो हो गया SP125 का टेंशनर। टेंशनर में देखिए एक बॉल दिखाई दे रहा है, वो अगर टूट जाए, वो ख़राब हो जाए तो इंजन का नॉइज़ का प्रॉब्लम आ जाता है टाइमिंग चेंज साइड में। ठीक है, अगर टाइमिंग चेंज साइड में नॉइज़ आ रहा है तो आपको ये टेंशनर हाइड्रोलिक असिस्टेड टेंशनर को चेक करना है। ये इंजन ऑयल का प्रेशर से चलता है। ठीक है, तो अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो पहले आप इसको चेक कीजिएगा। उसके बाद अगर ये ख़राब नहीं है तो आप दूसरा जो मेथड है उसको फॉलो कीजिएगा। ठीक है, अगर इंजन में टक टक के आवाज़ आ रहा है, टाइमिंग इंजन लूज का प्रॉब्लम है, तो इसको चेक कीजिएगा। 100% आपका इसमें खराबी मिल जाएगा। ठीक है, ऐसे ही इंटरेस्टिंग और टेक्निकल वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।